નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલમાં આપ સૌનો હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ સાત વિષય છે હિન્દી જેનો પાઠ સાતમો કે જે સત્ર બે ની અંદર આવે છે જેનું નામ છે બઢે કહાની આ પાઠના સ્વઅધ્યયન પોથીના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ विद्यार्थी मित्रों जो तारी तो चेनल में नवा हो तो होेनल ने जरूर थ सब्सक्राइब करो वीडियो सारो लगे तो लाइक करो शेर करो और बेल नोटिफिकेशन ऑन करो जो आगना नवा वीडियो आपने मलता रहे तमज विद्यार्थी मित्रों आ पाठनी पी डी एफ जो प्ले स्टोर में अमरी एप्लिकेशन डाउनलॉड करो तो चलो जीए प्रश्न एक चित्र के आधार पर कहानी का निर्माण कीजिए और उचित शीर्षक दीजिए तो यहाँ पर हमें खरगोश और शेर के बारे में चित्र दिए गए हैं तो उस चित्र के आधार पर हमें कहानी का लेखन करना है तो कहानी का नाम होगा खरगोश की चतुराई अथवा ताकत से अकल बड़ी यह हम नाम दे सकते हैं यहाँ पर आप कहानी देख सकते हैं जो कि काफ़ी बड़ी है हम पूरी कहानी नहीं पढ़ेंगे आप यहाँ से देख कहानी लिख सकेंगे कहानी का अगला भाग है वह इस प्रकार है इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि ताकत से अक्ल बडी होती है जो काम ताकत से न हो उसे अक्ल से करना चाहिए तो यदि मित्रों आप पाठनी पीडीएफ જોવા માટે প্লে સ્ટોરમાં જઈ અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસ્ટડીએક થી 12 ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલ માં ઇન્સ્ટોલ કરો છે તમે શરૂ કરશો તો તમને આ प्रकारे જોવા મળશે જેમાં સ્વધ્યાયન પોથી ની અંદર ધોરણ બતાવશે ધોરણ પસંદ કરશો એટલે વિષય બતાવશે વિષય પસંદ કરશો એટલે પાઠનું નામ બતાવશે જેમાં विडियो पर क्लिक करसो तो विडियो जो मैसे पीडीएफ पर क्लिक कर सो तो तक पीडीएफ तो आशा राखो एप्लीकेशन जरूर डाउनलॉड कहानी प्रश्न दो ढांचे पर से कहानी लिखिए तो यहाँ पर हमें एक कहानी के मुद्दे दिए गए हैं और उस मुद्दों के आधार पर हमें कहानी का लेखन करना है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दो स्त्रियाँ अपने बच्चे के लिए झगड़ा कर रही है और फिर न्यायाधीश ने अपनी सूझबूझ से अपना फैसला सुनाया और दोनों स्त्रियों को न्याय मिल गया तो यहाँ पर जो ढांचा दिया गया है उसके ऊपर से हम यह कहानी लिख सकेंगे प्रश्न तीन और कहानी को अपने शब्दों में आगे बढ़ाइए तो यहाँ पर हमें एक अपूर्ण कहानी दी गई है और उसे अपने विचारों के अनुसार आपको आगे बढ़ाना है जैसे कि यहाँ पर मैंने नमूनों के तौर पर एक कहानी लिखी है आपको यह कहानी पसंद आए तो आप यह लिख सकते हैं वरना आपको जो दूसरी कहानी पसंद हो तो आप दूसरी कहानी भी लिख सकेंगे यहाँ पर मैंने कुछ बातों को ध्यान में रखकर एक कहानी का निर्माण किया है आप ऐसी कहानी लिख सकेंगे प्रश्न प्रश्न दिए गए वाक्यों से आगे बढ़कर अपने विचारों को अभिव्यक्ति देते हुए कहानी का निर्माण कीजिए पहला भगवान ने एक दिन प्रसन्न होकर मुझे सात दिनों के लिए सारी जादुई शक्ति दे दी और कहा कि अब सात दिनों के लिए तुम जो चाहो वह कर सकते हो फिर मैंने तो यहाँ पर मैं नमूने के तौर पर एक कहानी लिखता हूँ आपको आप क्या करेंगे ऐसा आपको लिखना है फिर मैंने सोचा कि मैं क्या करूँ तो मैंने देखा कि दुनिया में बहुत सारी समस्याएँ हैं जैसे कि गरीबी बीमारी और युद्ध मैंने सोचा कि मैं इन समस्याओं का समाधान करना चाहता हूँ फिर पहले दिन मैंने दुनिया भर में सभी लोगों को पर्याप्त भोजन और पानी देने की शक्ति का उपयोग किया मैंने देखा कि लोग खुश और संतुष्ट हो गए हैं दूसरे दिन मैंने दुनिया भर में सभी बीमारियों को दूर करने की शक्ति का उपयोग किया मैंने देखा कि लोग स्वस्थ और खुश हो गए हैं तीसरे दिन मैंने दुनिया भर में सभी युद्धों और संघर्षों को समाप्त करने की शक्ति का उपयोग किया मैंने देखा कि लोग शांति और सौहार्द से रहते हैं इस प्रकार चौथे पांचवें और छठे सातवें दिन भी मैंने अपनी अलग अलग शक्तियों का उपयोग किया जिससे कि लोगों का कल्याण हो इस तरह मैंने सात दिनों में दुनिया को एक बेहतर स्थान बनाने की कोशिश की मैंने देखा कि लोग खुश संतुष्ट और भगवान की याद में जुड़ गए हैं अगली कहानी एक दिन जंगल में विवेक और उसका मित्र धवल दोनों रास्ता भूल गए अंधेरा भी हो रहा था और जंगली जानवरों की डरावनी आवाजें भी आ रही थी अगर आप और आपका मित्र इस जगह होते तो क्या करते तो इसके लिए भी मैंने एक नमूने के तौर पर कहानी तैयार की है आप ऐसी कहानी लिख सकेंगे यहां पर जो कहानी दी गई है वह आपको लिखनी है प्रश्न तीन का नीचे दिए गए बॉक्स में अखबार या पत्रिका में से चित्र कहानी के टुकड़े फाड़ कर चिपकाइए तो यहां पर मैंने कुछ चित्र चिपकाए हैं आपको यह चित्र पसंद आए तो आप यहाँ पर दी गई कहानी लिख सकते हैं चलिए देखते हैं उपरोक्त चित्र कहानी के आधार पर कहानी लेखन कीजिए तो यहां पर हमने कौआी और बिल्ली इन तीनों के बीच में जो चर्चाएं होती है वह कहानी लिखी है और यहां पर आपको यह कहानी अच्छी लगे तो आप यह कहानी भी लिख सकते हैं प्रश्न चार नीचे दी गई YouTube लिंक से कहानी देखकर उसे अपने शब्दों में लिखिए और कक्षा में सुनाइए तो यूट्यूब की लिंक है वह हमें यहाँ पर दी गई है यहाँ पर से आपको कहानी लिखनी है जैसे कि यहाँ पर मैंने एक नमूने के तौर पर कहानी लिखी है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं अगला प्रश्न पांच नीचे दिए गए सुपर हीरो में से आपका फेवरेट सुपर हीरो कौन सा है वह बताइए और उसका एक प्रसंग लिखिए तो मेरा फेवरेट हीरो शक्तिमान है और शक्तिमान का एक जीवन प्रसंग आपको यहाँ पर दिया गया हुआ है आपको यह शक्तिमान का जीवन प्रसंग प्रसंग पसंद आए तो आप यह प्रसंग लिख सकेंगे वरना आपका जो फेवरेट है उसे भी आप लिख सकेंगे अगला निम्नलिखित शब्दों के लिए अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए पहला अपेक्षा यानी आशा वाक्य मुझे आपसे यही अपेक्षा थी उपेक्षा यानी ध्यान न देना वाक्य उसने स्वास्थ्य की उपेक्षा की यानी कमजोर बीमारी ने उसे असक्त बना दिया और आशक्त मुग्ध आकर्षित उसका वाक्य राजा सत्यवती पर आसक्त था गृह यानी घर वाक्य यह हमारा नया ग्रह है और ग्रह यानी बुध शुक्र आदि ग्रह वाक्य ग्रहों की तरह हमारी पृथ्वी भी एक ग्रह है बाहर यानी वसंत तो बागों में बाहर आई हुई है और बाहर यानी सीमा के पार जिसका अर्थ वाक्य होगा लोग घरों से बाहर निकल आए प्रश्न सात पेंसिल में लिखित शब्दों को समानार्थी और विरोधार्थी शब्द लिखिए और उसमें से किन्हीं चार शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए जिनमें दिन का समानार्थी दिवस और विरुद्धार्थी रात दया का समानार्थी करुणा और विरुद्धार्थी क्रूरता बहुत का समानार्थी ज्यादा और विरुद्धार्थी कम हास्य का समानार्थी हंसना और विरुद्धार्थी रोना प्रसन्न का समानार्थी खुश और विरुद्धार्थी दुखी जिसमें से चार शब्दों का वाक्य पहला रात को चोरों ने घर में चोरी की दूसरा मुझे परीक्षा में ज्यादा मार्क्स मिले तीसरा छोटा बच्चा हंसने लगा और नई साइकिल देखकर जियान खुश हो गया तो इस प्रकार आपको कोई भी चार शब्द पसंद करके उसके वाक्य लिखने हैं तो इधर से मित्रों अही आपडो पाठ सात बढे कहानी न स्वध्ययन बोतीना प्रश्नों ने तेना जवाबो पूरा थई छे આગળના પાઠના સ્વાધ્યાન પોથીના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો તેમજ પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટીડી એકથી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરો જેમાં આપને ધોરણ સાત તમામ વિષયના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાય પોથી સોલ્યુશનના વિડીયો અને પીડીએફઓ જોવા મળશે જે એકદમ ફ્રી છે કોઈપણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે વિડીયો અને પીડીએફઓ જોઈ શકશો तो आशा राखो अमरी एप्लिकेशन आप सबने गमसे जरूर डाउनलॉड करजो फरी मिलीशू नवा विड त्याँ सुधी आज